دمک دمک سے میں تھا پھر جورہاٹ ابھی آئے راجی تو ابھی ہم لوگ مطلب آپ سے ملنا چاہتے تھے بیکاز آپ نے اتنا کچھ کیا ہے بہت زیادہ کیا ہے آپ کو پدم شری ایوارڈ ملا ٹائم کتنا میں اس کے حساب سے بات کروں گی ٹائم تو ہے ابھی تو فورسٹ میں نہیں جائے گا تو فورسٹ میں بہت دور ہے اچھا ایک سوتا دریا ہے اس کا پار ہو کے آگے کے لیے پیدل جا سکتے ہیں مطلب وہ اپنی ندی پار کرنی پڑے گی ہاں بوٹ سے بوٹ سے اچھا تو کافی دور ہے تین بجے روز دن جاتا ہے صبح صبح جاتے ہیں صبح صبح یہ بتا رہی تھی آپ نے بات کی صبح صبح جاتے ہیں یہ میرا آڈیو ریکارڈر ہے ایکچولی یہ آپ کا پریچے سب کو ہے ابھی تھوڑا سا مجھے اپنا پریچے دینا پڑے گا کہ میں کیوں آئی کون ہوں ایسا کر کے انکور آپ بیٹا سمجھتے ہیں نا اگر ان کو تو ہندی آتا ہے کوئی پرابلم نہیں ہے سو کیونکہ ابھی آپ بولتے ہیں آپ کو فرصت ہے تو ہم پھر آرام سے ہی بات کرتے کیونکہ میں بہت دور سے آئی ہوں جورہاٹ اور بامبے میں بہت ڈسٹینس ہے نا تو میرے کو آپ سے ایسا وہ سب نہیں کرنا ہے جو سب کرتے کہ آپ کے اوپر ڈاکیومنٹری بنایا وہ سب کچھ بھی نہیں ہے میرا تو ایسا کوئی ایم نہیں ہے کیونکہ وہ کافی ہے وہ تو بہت ہو چکا ہے ابھی اور آج کل انٹرنیٹ کا ورلڈ ہے تو ایک سیکنڈ میں لاکھوں لوگ دیکھتا ہے تو ایسا نہیں ہے تو آپ کا پریچے میں نہیں دینے لینے کے لیے آئی کیونکہ آپ کو جانتے ہیں اور آپ کا جو کیریکٹر چورتر وہ بہت بڑا ہے تو میرے کو وہ کام نہیں کرنا میرے کو کوئی فیمس نہیں ہونے کا ہے میرے کو نام نہیں کمانا ہے پیسہ نہیں کمانا ہے کچھ بھی نہیں کرنا ہے میں نے تو بہت دیکھا بھی ہے لوگ ایک دوسرے کو غلط طرح سے یوز کرتے ہیں وہ سب ہے وہ سب نہیں ہے میرا وہ کاز نہیں ہے اور میرا اپنا پرسنل اوپینین ہے میرا ایسا نجی کیا بولتے ہیں آپ اس کو میری ایسا سوچ ہے کہ آپ کا جیون بہت گہرا ہے بہت گہرا ہے کیونکہ جو انسان پرکرتی سے ساتھ رہتا ہے اس کو نیچر بہت سکھاتا ہے اس کو اسکول جانے کا بھی اتنا ضرورت نہیں ہے تو جو میں تھوڑا بہت آپ کا دیکھی ہوں پہلے میں ایسے ہی انٹرسٹ لیتی تھی تھوڑا کوئی بولتا تھا تو میں آپ کو تین سال سے دیکھ رہی ہوں مطلب کوئی نہ کوئی فیس بک پہ ڈالتا ہے پر صرف عزت تھا ایسا کچھ سوچا نہیں آپ سے ملوں گی تو میں آپ کو ایسا نہیں دیکھ رہی ہوں جیسا دنیا دیکھتی ہے کہ بھئی ایک ہمارے گاؤں کا آدمی فیمس ہو گیا ہے اور ایسا آسام کا ہے میرا سوچ بہت بڑا ہے میں سوچتی ہوں ایک انسان ہے جس نے ایک جیون میں بہت بڑا کام کیا میں تو بڑا کام نہیں کرا میرا کام کیا ہے دھرم راجنیتی ارتھنیتی سب سے اوپر پرکرتی اس کے لیے وہ تینوں جو دھرم راجنیتی ارتھنیتی اس پرکرتی کے آدھار سے میں کر رہا ہوں دوسرا کام نہیں کرا ہے وہ پرکرتی کے آدھار سے جتنے بھی کرنے والا یہ کرا ہے اس کے لیے تو پیرس میں گیا تھا ایک بار نہیں دو بار گیا تھا ایک بار کا ایون گلوبل کانفرنس ایک بار اکنامیکل فرام کلائمیٹ چینج انڈیا سے دو بول کے لے کے گیا تھا اکنامیکل ایک لیکچر گیا تھا مے کو لے کے پیش ہیلیٹن میں تو 12 منٹ کے بھاشن دینے کے بولا میں 12 منٹ بھاشن دیا تھا تو وشو سے 20,195 دیشوں کے وہ لوگ کو بلایا آپ لوگ اکنامیکل اوپر اتنی ضرورت ہے ایک منٹ سمے اوسا بند کرو آکسیجن کتنی ضرورت صحیح بات ہے آکسیجن کم جب پیڑ نے آکسیجن دیتا ہے 2000 پیپل اپن زندگی کے لیے کیک ایک پیڑ روپے اور آل اوور 700 جتنی بھی پاپولیشن ہے ورلڈ کا
एक एक पेड़ रुपने के बुलाए 700 को, तो वो लोग को पुसाए। अच्छा। आप लोग कहते हैं धर्म का आदमी है, कौन भगवान को दिखाया? वो लोग का जवाब दे, अच्छा हाँ आप बता रहे थे, हाँ कौन भगवान को कौन देखा है, कौन देखा, कौन धर्म में देखा, नहीं टेम्पल बनाया, गिरजा बनाया, मस्जिद बनाया, कौन देखा है भगवान? उसका जवाब उत्तर भी नहीं देता है। इसके लिए बोला भगवान कौन है? भगवान पिता माता जी भगवान है, जन्म सत्य से। उसके बाद किसके साथ छोड़ के गया था? प्रकृति के साथ छोड़ के। जो आदमी प्रकृति के साथ काम करेगा धरती को बचा सकेगा, ये भी भगवान है। प्रकृति नहीं भगवान है, दूसरा भगवान नहीं है, प्रकृति ही भगवान है, प्रकृति नहीं भगवान है। इतनी भी टेम्पल बनाए किसके लिए बन रहा? वो तो कुछ नहीं है ना, भगवान को नहीं दिखा, उनका जवाब ही नहीं दिया था 195 देशों ने, किसी से कोई जवाब नहीं दिया, जवाब नहीं दिया था उसका। वो लोग सब उठार के मेरे को सब उतार उतार के सब ऐसे ही दर्शन कराया। अच्छा, बहुत अच्छा लगा पेरिस हेलिटन। तो उसके बाद यूरोप यूनिवर्सिटी में गया था, तब जाके देखा है इंडिया के 12 लड़का बच्चा है इंडिया का, तो एजुकेशन के लिए गया था, वो लोग को पोसाया। आप लोग को धन्यवाद देता हूँ उच्च शिक्षा लेने के लिए, लेकिन उच्च शिक्षा लेके रिटर्न टू बैक इंडिया, इंडिया में कम पैसा में करो, देश डेवलप करो, वापस आओ। तो विश्व से 30% साइंटिस्ट इंडिया, सब आउट ऑफ इंडिया, भलो भलो डॉक्टर, भलो भलो जितनी भी, सब आउट ऑफ इंडिया। हमारा देश कैसे डेवलप होगा? होगा डेवलप तो नहीं होगा। इंडिया का पैसा में पर दूसरा देश डेवलप का मरने के टाइम में आया था, वो लोग का शिक्षा क्या जरूरत है? जरूरत तो नहीं है। वो लोग को ऐसे ही बुलाया, तो रिटर्न टू बैक इंडिया आने के वो लोग को बुलाया। अभी मोदी तो कब्जा कर लिया, बाहर जाने नहीं देगा अभी। अच्छा। और जो जितने भी साइंटिस्ट मिला है अभी असामी, तो डब वाली सार को भी मिला, आपको नशा में चला जाएंगे क्या? इधर रहेगा? नहीं नहीं नहीं, इंडिया छोड़ के हम नहीं जाएगा। इसे होने से भी डेवलप होगा, नहीं तो नहीं होगा। वो ताइवान गया था, प्रेसिडेंट बोल के ले गया था उधर, तो पेड़ रुकने के लिए लेके गया था, तो सफेद चंदन लाल चंदन 7 दिन 7 जाति हर पहाड़ों के ऊपर में, पहाड़ों के नीचे स्कूल एंड कॉलेज यूनिवर्सिटी में जा जाके प्लांटेशन कराए। तो मैं मैडम को बुलाया, मैडम आप लोग तो सफेद चंदन लाल चंदन क्यों अपने प्लांटेशन कराए? वो लोग बुलाए इकोनॉमिकल वैल्यू बहुत ज़्यादा है, इकोनॉमिकल वैल्यू की वजह से किया। हाँ, तो मैं देखाया ये इंसान कॉम फॉर्म पेटो ला के भारत का नालंदा यूनिवर्सिटी में वो लोग शिक्षा और ज्ञान ले लेता है पेटो ला के। हमारे यहाँ शिक्षा ज्ञान जो है ना वो लोग ले लेता है, इसके लिए वो लोग डेवलप हो गया। अभी इंडिया का शिक्षा ज्ञान सब खत्म हो गया, इसके लिए नहीं हुआ। इसलिए इंडिया का कानून जो है, जो ब्रिटिशों लोग जो यही कानून बना दिया, विश्व से सब गणतांत्रिक देश इंडिया का कानून बड़ा है। वो पेड़ के नीचे गया था अहमदाबाद, अंबेडकर जो रात रात के बैठ के जो सुक्तिनामा करा है, महात्मा गांधी जवाहरलाल ने वल्लभ बापे जयप्रकाश नारायण ने उसको पाला बस्ती के सुक्ति नाम में, और इनका गवर्नर कौन है? माउंट बेटन। इसके लिए जो जो अपन अपन स्वाधीन हुआ ब्रिटिश के अधीन से, उन लोग का कानून है, अपन कानून है। हम लोग का किया एंग्लो इंडिया, इंग्लैंड का आधा, इंडिया का आधा। इसके लिए हमारे गाड़ी का स्टैंड कहाँ है? राइट साइड में, उन लोग का लेफ्ट साइड में है। पेरिस, जर्मनी, चाइना, ताइवान सब लेफ्ट वाले। हाँ, तब देखिए वो लोग का अपन कानून है स्वाधीन होके। हमारा स्वाधीन तो अभी नहीं हुआ, आज तक नहीं हुआ। मैं देखा वो अपनी देश में गया था, दूसरा देशों में स्विट्जरलैंड, अरब कंट्री भी गया था, उधर भी देखा, बांग्लादेश गया था, सब देखा देख गया था कि इंडिया ऐसे ही है। आप ऑल ओवर इंडिया हर स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में गया था, जवाहरलाल नेहरू दिन से वन महोत्सव पालन करता है,
लाखों लाखों पेड़ का पौधा लेके फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से लेके स्टूडेंट सब देता है, लेकिन एको भी पेड़ नहीं है। उसके बाद 1972 स्वीडन का स्टॉक 113 देशों घुसना का, वही दिन भी क्लाइमेट चेंज है। इंडिया में क्या करा है, इंडिया में 1973 में स्कूल कॉलेज किताब में है, लेकिन मैं देखा है और स्कूल कॉलेज इनबा स्टी सब गया था इंडिया में। एक एक आता पर विश्व परिवेश दिवस पालन करा, पेड़ को भी नहीं है। नहीं, इंडिया के शिक्षा ऐसे ही नहीं कि बड़ा लोग पेड़ कटता है, छोटा लड़का बच्चा उखाड़ उखाड़ के जान मरता है। ये जो कोई डेवलप नहीं होगा, इसके लिए ईस्ट इंडिया में शिक्षा अग्राधिकारी एनवायरमेंटल साइंस परिवेश विज्ञान जब तक LP स्कूल में से देने पड़ेगा, परिवेश शिक्षक देना, परिवेश यूनिवर्सिटी देने पर जब एक लड़का एडमिशन देगा 1 पेड़ रुपये का, प्रैक्टिकली 5 साल वो बड़ा करने पड़ेगा, उसका ऑक्सीजन वो लेगा। दूसरा 5 साल एक लड़का 1 पेड़ विश्ववासी को, तब साल भर इंडिया ने कितने लड़का बच्चा एडमिशन देगा, 2 साल में कितने, 3 साल में कितने, 4 साल में, 5 साल में, 3 साल में इंडिया गिन रहा। वो लड़का बच्चा आदिम युगों से जो संरक्षण कर नहीं पाया वो लोग करा, उसका पेड़ के ऊपर पेड़ उस वो लोग का पेड़ जो रुपया उसको काटने ही नहीं देगा, पेड़ के ऊपर पक्षी बैठेगा मारने ही नहीं देगा, पेड़ के नीचे जानवर वो लोग मारने ही नहीं देगा। आदिम युगों से जो संरक्षण कर नहीं पाया वो लोग करेगा। ये इंडिया करने वाला बहुत जरूरत है। 2030 अब विश्व से सब पॉपुलेशन ज्यादा हो जाएगा, तब क्लाइमेट चेंज कितने होगा, बहुत ज्यादा हो जाएगा। विश्व से सब पॉपुलेशन ज्यादा हो जाएगा तब क्या होगा, इंडिया रहेगा कि धरती ही नहीं रहेगा। वो दिन पुणे में जाके कर्नल को बोला साहब धरती नहीं रहेगा, देश कैसे रुकेगा, पहले देश रुक बचाओ उसके बाद धरती रखो, पहले धरती रखो उसके बाद देश रुको। वो लोग का अभी तो भारतीय सामूहिक बहन ने प्लांटेशन करा है, उसका स्कीम पर है अभी। अच्छा। और तो जब कनाडा जो डॉक्यूमेंट्री बना कैन वाटर रियो ओलंपिक के बुलाया, जो आप लोग का जो डॉक्यूमेंट्री कैन अवार्ड मिला उसको 2 मिनट के लिए रियो ओलंपिक कमिटी ने बुलाया दिखाने के लिए। तब तो मेरे को मेक मास्टर विलियम डॉक्टर ने बोला आप साइन करने से भी देखने, नहीं तो दिखाना नहीं पड़ेगा। तब मैं सिग्नेचर लेकर ईमेल में भेजा दिया। तब रात 12:30 बजे जब ओपन हो जाए, विश्व से सब जितने भी खेलने के लिए आते वो लोग दूर दूर पेड़ रुक के खेला। ये इंडिया का गौरव नहीं है, ऑल ओवर वर्ल्ड का गौरव है। बहुत खुशी था वो। और तो रात रात बॉम्बे से फोन करा, हाँ आपका जो है ना सब ये पालन करता है, बहुत अच्छा लगा। बहुत अच्छा था। हाँ। और जितने दिन रहेगा मैं उतने दिन स्कूल एंड कॉलेज यूनिवर्सिटी लड़का बच्चा सब सामने रह रहे के हम प्लांटेशन करने के लिए वो लोग सिखा रहेगा। ये मेरा काम है। अच्छा। और तो APJ अब्दुल कलाम साहब भी संद मुखानंद संगे साहब बॉम्बे, वही दिन मेरे को जब 60 kg डायमंड साथ 2,500 रुपया चेक दे के मुँह में हाथ दे के बुलाया, विश्व से सब अच्छी काम आप करा, इसके लिए आपको 60 kg डायमंड साथ 2,500,000 रुपया चेक देता विश्ववासी के लिए। और आपका सब्जेक्ट है स्कूल एंड कॉलेज यूनिवर्सिटी जा जा बड़ा बड़ा मीटिंग में मत जाइए, ये बोल के गया था। इसके लिए हम तो स्टूडेंट जब तक बोलेगा तब जाने पड़ेगा। कलाम साहब भी बोल के गया। कलाम साहब बोल के JNU भी बुलाया, जे आप स्कूल कॉलेज जब इनवाइट करवाए, नहीं इंडिया में नहीं है ऑल ओवर वर्ल्ड भी जब इन्वाइट करें जाने पड़ेगा। अभी बहुत अच्छी सजागता होगा, बहुत ऑल ओवर वर्ल्ड भी होता है, इंडिया में तो होता है। अभी पुणे से आएगा और 15 दिन के बाद 18 जब इंजीनियर पास करके रहता है वो लोग आएगा प्लांटेशन करें, 1 महीना रहेगा इधर। यहाँ रहेगा? हाँ 1 महीना रहेगा। अच्छा, बहुत बढ़िया। हाँ तो आपके जो आपने फॉरेस्ट बनाया था तो वहाँ पे रहे, वहाँ पर रहेगा, वहाँ पर को DFO के साथ कमिश्नर के साथ बातचीत करने के बोला है। तो सिक्योरिटी गार्ड लेने पाऊँ तो रॉयल बंगाल टाइगर है, एलिफेंट है, राइनो भी आ जाता है, सिक्योरिटी रहेगी, सिक्योरिटी रहेगा। हाँ वो लोग के साथ सिक्योरिटी रहेगा। अच्छा अच्छा अच्छा, तो बहुत अच्छा काम है। तो हम जुलाई से तो मार्च तो जाने पड़ेगा, जुलाई से मार्च, मार्च तो उधर मौसम तो बैक है ना आसाम से, नॉर्थ ईस्टर्न से बैक, इसके लिए 3 महीना में आसाम में भी रहेगा नॉर्थ ईस्टर्न में। उसके बाद चेन्नई, चेन्नई तो और बैक है,
वो सब और बैक और बैक है। हाँ हाँ, महाराष्ट्र तो आगे है, 3 महीना आगे है, 3 महीने पासे है। तो पू टू प्लांटेशन करने बहुत अच्छी बात है। और जल्दी जल्दी ग्रीन करने के बोला है, तो एजुकेशन मिनिस्टर को भी बोला है दिल्ली, ये भारत का संविधान संशोधन करने पड़ेगा, ये सब्जेक्ट प्रैक्टिकल देने पड़ेगा, प्रैक्टिकल देने पड़ेगा। हाँ प्रैक्टिकल, ये किताब में लिखने से भी नहीं हो, दिखाना पड़ेगा, दिखाना पड़ेगा, तब चेंज हो जाएगा। और इंडिया ने ऑल ओवर वर्ल्ड को नेतृत्व देने पड़ेगा ये काम करने के बाद, ऑल ओवर वर्ल्ड को नेतृत्व देने पर इंडिया इंडिया करेगा। हाँ इंडिया करने पड़ेगा, इसके लिए हमारे बहुत काम है इंडिया में करने। तो यादव जी ये बताइए, जैसे हमने बहुत पढ़ा, इन्होंने ज़्यादा पढ़ा कि अपना वो जो माजुली आइलैंड है उधर तो बहुत बाढ़ आती है और सब बह जाता है, तो वहाँ पे भी कुछ आइडिया है? हाँ वहाँ से भी अभी प्लांटेशन करने पाओ ने शायद, वो लोग क्या है कंक्रीट का फॉरेस्ट बनाता है इरोशन होने, ये जरूरत नहीं है। ब्रह्मपुत्र सूता सूता दरिया 300 के ज़्यादा है, और जहाँ आता है नॉर्थ ईस्टर्न में जब हिल सरिया से आ जाता है। अच्छा, वो तो ब्रह्मपुत्र चाइना से आया था। तो ये क्या हुआ, भूमिकंप जब 1950 में भूमिकंप हुआ, वो ब्रह्मपुत्र गभीरता भी नहीं है, और जो वो दिन जब भारत स्वाधीन हुआ जहाज बंद कर दिया, आगे तो ढाका से कलकत्ता होकर इधर ही जहाज चलता है, और JPR रेलवे के स्टेशन इधर ही था, मेरा फॉरेस्ट जोन है। तो 1965 में इरोशन के 10 किलोमीटर ले गया रेलवे के लाइन भी, जहाज घाट भी ले गया। वो दिन से ब्रह्मपुत्र गभीरता नहीं है, और जहाँ तक पहाड़ लोग है नॉर्थ ईस्टर्न में सब पहाड़ है, वो लोग क्या बड़ा बड़ा पेड़ सब काट दिया। अच्छा, काटने के बाद जब बारिश आ जाता है उसका मीठी ब्रह्मपुत्र में गिरा देता है, फ्रॉम तारूस था वो एनभेन में है ना, उसका भीतर का गांव जितने भी है ना अभी उसका 100 फुट उठता है, अभी फ्लैट भी नहीं हो 100 फुट उसका पानी उठता है, कैसे रुकेगा प्रकृति को कौन बढ़ा देगा। इसके लिए मैं बोला है जे ये बढ़ा देने वाला नहीं है, तो जब करेंट ज़्यादा हो गया, मानी उमा भारती भी आया था तो उसको बोल दिया मैं, मेरा हेलीकॉप्टर से आया था, हेलीकॉप्टर से आने ब्रह्मपुत्र नियंत्रित करने नहीं पाएगा। अब तो 12 महीने कैसे चलता है, कैसे यहाँ कैसे होता है, आपको जहाज उठाओ धुबरी तक उठाओ सदिया जाओ उसका देखने पड़ेगा 12 महीने कैसे बैठा है, कैसे होता है। तब प्लांटेशन को ब्रह्मपुत्र खनाने का जो जो करेगा तब करेगा, और दोनों बगल उत्तरा दक्षिणा दिशे वो बैम्बो, एक हमारे इधर एक बैम्बो है उसका ऊपर में जितनी जाता है नीचे भी उसका सिपा उतने भी जाता है, जितना ऊपर इतना नीचे जाता है, नीचे जाता है वो प्लांटेशन करो। अच्छा, तो एक ले जाए तो वो जाएगा पानी अंदर चला जाएगा, तो इरोशन नहीं होगा। मतलब बैम्बू, मतलब बैम्बू लगाना चाहिए। ये करने से भी होता है, इकोनॉमिकल वैल्यू बहुत ज़्यादा, गुलो के उसमें थोड़ा बैम्बो बहुत रुकना पड़ता है। वो तो चेन्नई गया था, वो तो जो एनभेन में वो तो विज्ञान सन मतलब बालू है, बालू दे के बनाता है, वो जो उतने भी बनाया था तो जो हमारे लिए ज़रूरत नहीं है पानी के लिए। तो वो जो एनभेन तो बना तो लिया है, क्योंकि उसको टूटने वाला तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आज 50 साल 60 साल हो गया, उन्हों का मेरामती भी नहीं करा है, रिपेयर नहीं किया। तो उसके लिए वो एनवायरमेंट रखने के लिए क्या प्लांटेशन करने पर, कोकोनट हाँ नारिकल का, वो जब सिपा बहुत है वो जब गिरने से भी सीधा होकर रहता है। अच्छा, सीधा रहेगा। हाँ सीधा। तो मैं साइंटिस्ट लोग के साथ बातचीत हुआ, तो विज्ञान सम्मत जितनी भी स्कीम बनाओ बना के वो कोकोनट का फिर जो है ना वो चेन्नई से भेजा देगा आयुर्वेदिक कंपनी। अच्छा, हाँ तो ठीक है, तो साइंटिस्ट लोग बना सकते हैं, कुछ बनाएगा। हाँ बनाएगा। तो ये मतलब हमें ऐसा लगा कि जैसे आपके आपने फॉरेस्ट बनाया तो आई थिंक उधर तो बाढ़ नहीं आती होगा ना, बाढ़ नहीं है, वो तो रुक गए, बाढ़ रुक गए, तो बहुत अच्छा हो गया। बहुत अच्छा हो गया ना कि बाढ़ नहीं आएगी अब तो। पर माजुली में इतनी बाढ़ आती है तो वहाँ पे आपको कुछ आइडिया, आप भी काम तो करेंगे? वो एनभेन में जो बनाया था माजुली में वो तो खतरनाक है, आगे तो माजुली फ्री है, वो तो कुछ नहीं है। अब पानी आ जाता है चला जाता है, डैमेज नहीं करता है। और तो खेत ज्यादा होता है। अभी क्या एनभेन में जो बना दिया उसका मिट्टी खराब हो गया,
केमिकल यूज करके खेत करा है, किसे उगा। नेसाइल जो होता है ये करने वाला है। सब इंडिया के जितने भी है केमिकल, सब ब्रेन भी केमिकल हो गया सब, वही करेंगे बस। ऐसे ही करेंगे। तो ये आप रिटर्न टू बैक इंडिया टी ऑस्ट्रेलिया से खाने वाला जापान से रिटर्न टू बैक फूड इंडिया सब केमिकल, किसको खाता है। इंडिया का जितने लड़का बच्चा हम लोग खाता है, हमारा ब्रेन क्या होगा, सेम हो गया है, केमिकल हो गया, सब केमिकल हो गया। हाँ वही खाते हैं हम, ऐसे ही होता है। तो अभी एग्रीकल्चर जितने भी ऑल ओवर इंडिया वो लोग को उसको स्कीम उठा रहो, सब ऑर्गेनिक करो। ऑर्गेनिक करने से भी अच्छा हो गया, अभी तो कर रहा। तो हमारा हेमंत बरुआ का जो है ना ठीक है गार्डन 22 उसका गार्डन है, उसको तो लड़का बच्चा नहीं है, वो तो डाइट हो गया। उसका बेटी आ रहा था लंदन, एक दिन बुलाया तो लंदन से 6 महीना के पासे पासे आ जाता है, एक साल में दो बार आया। हाँ मैं उसको बोलाया मेरा आप जितने भी टी गार्डन है सब ऑर्गेनिक बनाओ, नहीं तो आप लोग का साये कुनु नहीं पीता है, रिटर्न टू बैक ऑस्ट्रेलिया इंडिया साये कौन खाएगा केमिकल उन्हें। तो अभी तक तो सब भांग देता है एकदम सब ऑर्गेनिक, ऐसे ही करने पड़ेगा। अच्छा एक इनका आइडिया था, आप बात करिए, कुछ बताना चाहते हैं आप पहले बोलिए फिर मैं कहूँगी। आपको जो बोलना है बोलो, उसके बाद मैं बात करूँगी। अच्छा। आपको कुछ और बोलना है। मैं तो गया था तो साल भर 5 बार 6 बार ऐसे ही बॉम्बे गया था। बॉम्बे तो बहुत अच्छा आदमी है, टूरिस्ट है, और 100 से 10 आदमी बहुत अच्छा है, देश के लिए बहुत ध्यान देता है, अब काम कर रहता है, इसके लिए अच्छा लगा बॉम्बे। अच्छा। बॉम्बे का कमिटमेंट बहुत है। हाँ। अगर एक चीज आपको बोला ये करेंगे तो करके रहेंगे, प्रॉमिस। हाँ। बॉम्बे वाले और टाइम का बहुत कदर है। बॉम्बे महाराष्ट्र संघ सभा ने पूछा है। हाँ। आपको इंडिया गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट क्या देता हूँ, देश क्या देगा मेरा जरूरत नहीं है, देश के लिए मैं क्या करूँगा यही मेरे काम, इसके लिए कर रहा है, दूसरा के लिए नहीं है। बहुत अच्छी बात है, बहुत ही अच्छी बात है। अच्छा आप कुछ कहना चाहते थे, ये कुछ आइडिया लेके आइए, तो आपसे पूछना चाहती है। आपका विचार अच्छा लगा मेरे को, और मैंने आपका देखा है बहुत इंटरनेट पे, तो मतलब मालूम पड़ता है कि आप क्या सोच रखते हैं, आप आगे क्या करना चाहते हैं, या आपने अपना अनुभव लेके दुनिया को क्या बताया। एक अनुभव होता है ना, कोई भी इंसान अगर 20-30 साल एक काम करे, जितना भी आपने शायद 30 ईयर्स या 35 जितना भी लगाया फॉरेस्ट में, तो अगर कोई भी एक सब्जेक्ट में हम लोग नमस्ते चाय लेके आए लेंगे जरूर लेंगे। धन्यवाद। आप इनके बेटी थैंक यू धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू। तो मैंने एक्चुअली आपका वो सब नहीं देखा जो दुनिया देखती है, मैं एक आपका लाइफ जर्नी देखा है कि एक इंसान है वो ऐसा कोई उसके साथ एक अनुभव होता है जो आपने सबको बताया कि मैंने बहुत सांप देखे थे। हाँ, सांप तो डाइट हो गया 1979 में अभाव फ्लैट हुआ, जब सांप इधर आता तो जो पीरूसनों के गया था मैं उधर, मेरा घर उधर ही था। और तो जहाज घाट तक रेलवे के लाइन था। हाँ। वो बुलाया मोगोर सूटी 1826 26 फरवरी तक ब्रिटिश के अधीन में गया था नॉर्थ ईस्टर्न में। आप वो दिन एक ही आसाम है, इंडिया में 200 साल है लेकिन नॉर्थ ईस्टर्न में 125 ईयर्स। अच्छा, हाँ पीछे पासे होता है। हाँ ब्रिटिश लोग था। तो वो दिन से देखा जो यांदाबू संधि जो चुक्ति है वही दिन ब्रिटिश के दिन गया था नॉर्थ ईस्टर्न। तब तो देखा बचपन में जो पेड़ देखा, जानवर देखा, पक्षी देखा, तो 79 तक तो ओवर फ्लैट और सब इरूसन के चला गया। मैं पढ़ने के लिए जोरहाट अभी बालीगांव है जॉस कोट का पेशकार अनिल बोर ठाकुर के सामने रह के
क्लास थ्री तक पढ़ा है उधर। तो जो पढ़ा है वो नीचे गांव एक साइंटिस्ट है, तो एग्रीकल्चर साइंटिस्ट, वो बोटानिकल है, वो प्रैक्टिकल लिख रहा, पेड़ रोपने, पेड़ बड़ा करने, पक्षी जानवर सब अच्छा मिलने के लिए उन्होंने सिखाया है, प्रैक्टिकल, ये नहीं किताब में है ऐसे ही नहीं हुआ। इसके लिए वो ओ दिन भी बुलाया, तुम्हारे हाथ में बहुत जल्दी जल्दी पेड़ होता है, हाँ उसके लिए वो पेड़ रोपने लगा दिया था, वो तो 25 पैसा मिलता है ना, बादाम ऐसे इतने मिलता है ओ दिन में, बहुत ऐसे इसका। और एक दिन बुलाया, कुत्ता ने भुक भुक करता है, एलिफेंट ने पिछला मुख देख नहीं देखा है, अपन काम अपन कर जाओ, एक दिन विश्व से सब अच्छी काम हम बना दे, ऐसे बोल के गया था। हाँ अभी तक 87 इयर्स होगा, वो भी फॉरेस्ट में आया था साल में। अच्छा फॉरेस्ट में आया था, वो लोग देख के बहुत खुशी था, बहुत बढ़िया था, इसका दूध ही फर्क नहीं कर दो। तो मैं आपसे ऐसे मिलने के लिए आई कि एक्चुअली मैंने पिछले साल एक अपना फाउंडेशन बनाया। अच्छा। मैं सोशल वर्कर नहीं हूँ, मैं एक्चुअली राइटर हूँ। तो मैं 11 साल से लिख रही हूँ इंटरनेट पे, और सोचा था कि थोड़ा लिख के, और मेरी बेटी बोली कुछ लिखो आप माँ, तो मेरा अध्यात्म है विषय, और मैं जैसे आप अपने लिए करने के लिए जाते हैं ना, आप फॉरेस्ट किसी को दिखाने के लिए, किसी को कुछ करने के लिए नहीं, आपने अपनी प्रेरणा से काम किया। हाँ हाँ, ये आप लोग का बॉम्बे आरटीसी बस पकड़े, हाँ वो तो नेशनल अवार्ड मिला, डॉक्यूमेंट्री बने, एक महीना रहता है, देने के बाद ये क्या करा है, अभी सिनेमा बनाने के लिए वो बुलाया, मेरे को बुलाया, आपको 5 लाख रुपया देगा, आप दलील में सिग्नेचर। मैं तो बोल दिया दलील में सिग्नेचर करके मैं फर्स्ट नहीं बनाया, मेरा और ज़रूरत नहीं है सिनेमा बनाने के लिए, हाँ ज़रूरत दलील में साइन करके मैं फर्स्ट नहीं बनाया ना, आप उन जाओ। और एक हैदराबाद के एक लड़का है, वो क्या वेबसाइट मेरे नाम से खोल लिया, खोल के ये क्या इंटरनेट में जो जो बाहर देशों के जितने भी आया था वो लोग इंटरनेट का वो पैसा कमा लेते हैं, ऐसे होता है। ये मैंने वेबसाइट देखा है, हाँ उसका बैन कर दिया, नाम झूठा। तो अपनी ताइवान गया था, प्रेसिडेंट लोग आया था इधर, प्रेसिडेंट के साथ 12 आदमी आया था, वो लोग से वो 1,80,000 रुपया लिया। तब मैं ताइवान गया था, तब मेरे को बुलाया, मैं तो जाना नहीं, मैं तो सिग्नेचर नहीं था वेबसाइट खोलने के लिए, तब देखेगा हम तो इंडिया जाएगा तो मालूम होगा। अभी 2-3 दिन आज 15 के मैं बाहर था, CIT में रहता है कुकराझार, वो दिन आया था मेरा बेटी, वो वेबसाइट से देख के वो तो देखा, तो मैं तो नहीं है फ्रेश में, वो तो बाहरों को आप लोग का बॉम्बे राजस्थान चेन्नई से 3 गाड़ी आदमी लेके गया था। अच्छा। तो डिपार्टमेंट का सिक्योरिटी गार्ड भी नहीं है, तो मेरे को बोला ठीक है मैं जा रहा हूँ जोरहाट, तब तो बातचीत हुआ, तो FIR दाखिल कर दिया थाना में, देखिए वो तो तैयार में से ही करा है मेरे नाम से वेबसाइट, वो जो पैसा कमाने के लिए बोला है उसका अपन ईमेल खुलो, वेबसाइट खुलो, मेरे नाम से क्यों खुला है, ये तो गलत बात है, गलत है। इसके लिए इंडिया का कानून जो है वो एक कानून से उसको करो। अच्छा। हाँ मैं इसे ही बुलाया, मेरा तो पुलिस के सामने केस करने के तो मेरा समय नहीं है ना, मेरा ज़रूरत नहीं है। तो USA में आया था, लंदन BBC से आया था, तब बुलाया कि आपका नाम पर एक NGO खुलने पड़ेगा, नहीं मेरा नाम से NGO खुलने से भी नहीं होगा, ऑल ओवर वर्ल्ड के लिए ये केंद्र खुले, मेरे नाम से खुलो, सब देशों में पेड़ रुकने जाएगा, मेरा पैसा के लिए हम फॉरेस्ट नहीं बनाया, पैसा ज़रूरत है, USA ने बोला 100 करोड़ पैसा देता है, मतलब मेरा पैसा ज़रूरत नहीं है, पैसा क्या करेगा,
कंक्रीट का फर्श बनाने जरूरत नहीं है, मेरा गाड़ी किनने मेरा जरूरत नहीं है। मैं जो करा है अब नेशनल कर रहता है, और जितने दिन जिंदगी रहेगा स्टूडेंट के साथ बातचीत करके ये करने पड़ेगा और दूसरा नहीं करेगा। मैं शिक्षा ज्ञान लेता है प्रकृति से लेता है। इंडिया के जितनी भी 700 करोड़ आदमी क्या है, एक एक बुक है, सब लोग एक एक बुक है, कुछ तो नहीं है। शिक्षा और ज्ञान लेने से लिए पशु पक्षी से लेने पड़ेगा, शांति में बैठने से पेड़ के नीचे बैठने पड़ेगा, तब शांति मिले। सही कह रहे हैं, ये बात सही। मैं आपको आपके इस बात पे अब मैं बोलूंगी, क्योंकि जैसे बोलते ना, आपकी यात्रा और मेरी यात्रा बहुत मिलती जुलती है। मतलब आपने संसार के लिए या पृथ्वी के लिए वृक्ष लगाया, मेरा जैसे आपने सोचा नहीं, भगवान ने काम कराया आपसे। भगवान ने बोला ये अच्छा इंसान है, इससे मैं कराऊंगा, वो काम हो गया। वो आपका और मेरा सोचने से या ना हाँ करने से नहीं होता है। जिसको भगवान एक बार चुन लेगा ना कि ये मेरा आदमी है, ये मेरा बंदा है, आप कितना भी ना करो वो काम होगा, वो आपसे होना था, और वो आपके लिए, आपकी मुक्ति के लिए बहुत अच्छा है। आपका उद्धार होएगा, कल्याण होएगा, मुक्ति होएगी, और इंसान का जन्म लेने का मकसद पूरा हो जाता है। कि हम लोग जन्म क्यों लिए। आपने जो प्रकृति किया, प्रकृति की बातचीत की, बहुत सुंदर है, पर इससे भी एक आगे की बात यह है कि हमको भगवान ने जन्म क्यों दिया। तो हम अगर कोई बिना स्वार्थ के, बिना मतलब, सेल्फिश नहीं होंगे, ऐसा कर्म, निष्काम कर्म करते हैं, तो वो कर्म करने से हमको भगवान बहुत बड़ी चीज़ देता है। वो रुपया पैसा कुछ भी नहीं है, सुख शांति देंगे, और जीवन का एक पैदा हुए, कुछ काम किया, पर क्या किया, मतलब मकसद पूरा तब होता है जब निष्काम कर्म करते हैं या कुछ वापस सृष्टि को इतना दे के जाते हैं। तो आपने आपका मुक्ति का मार्ग वृक्ष हो गया, जो भगवान ने बोला कि एक बहुत बड़ा रोल मॉडल रखना पड़ता है, तब बाकी की दुनिया इतना सा करेगी। एक आदमी बहुत त्याग करता है, बहुत काम करेगा, तब जाके समाज इतना सा हिलता है। समाज को हिलाना आसान नहीं है, आप बोलते जाओ, वो आपका विचार है, आपको सब ताली बजाएंगे, सब कहेंगे वाह वाह वाह। करने का टाइम होएगा ना, 100 में से 5 लोग करेंगे, बाकी सब ताली मार के जाएंगे। ये बात सच है मेरी, ये सबके साथ होता है। मैं इसी है, स्टूडेंट्स ऑफ 100 से 10 सब समझा रहे हैं, 100 10 ने 10 10 के देने से भी कितने हो जाएगा। पर इसमें भाई साहब एक बहुत अच्छा बात है कि हमारा जो भी विचार होता है अगर पवित्र है तो वो विचार जिंदा रहता है, कोई ना कोई उसको पूरा करेगा। आज के बच्चे नहीं करेंगे, कल के बच्चे करेंगे। हमारा जो शुद्ध विचार होता है वो संसार में नष्ट नहीं होता है। कोई भी विचार नष्ट नहीं होता है। तो आपका अगर संकल्प, आप उसको अपनी भाषा में क्या बोलेंगे, संकल्प, अपना विचार, संकल्प, हाँ, वो विशुद्ध है, बहुत शुद्ध है, और उसमें भगवान का मर्जी है, तो वो विचार कभी नष्ट नहीं होता। ये भगवान का विचार होएगा कि मैं एक वन बनाऊं, एक जंगल बनाऊं, और एक इंसान को उठा लूं, वो करेगा, और वो इंसान का मुक्ति का रास्ता बनेगा, तो वो काम आपसे हो गया और होएगा। और इसमें समाज जितने भी है इंडिया के 100 into 1 जो पद्मश्री सम्मान दिया था, ते में तो वो जो कैन अवार्ड मिला USA में, उसके बाद नेशनल लेवल जब RTC बस कप दिया था प्रेसिडेंट, भारत का प्रधानमंत्री देवा, वो आदमी को पसंद ही नहीं। वो तो स्टेट गवर्नमेंट आसाम गवर्नमेंट ने डॉक्यूमेंट्स नहीं दिया था, गृह मंत्रालय से आया था, एक बार नहीं, दो बार, तीन बार आके डॉक्यूमेंट्स दे के, वो 26 जनवरी में वो लोग पद्मश्री घोषणा करा, 8 अप्रैल में दिया था। उसका देने के आगे बुलाया, आप ये सम्मान लेगा कि नहीं लेगा, 3 दिन के आगे, तो धोरी ही नहीं रहेगा, सम्मान लेके मैं क्या करूँ।
लेकिन एक बात है, 125 करोड़ आदमी का आशीर्वाद लेके लेता हूँ, इंडिया में करने ला, ऑल ओवर वर्ल्ड भी करने ला मेरा काम है, इसके लिए लेता, दूसरा के लिए नहीं। बहुत अच्छी बात है। और छोटे छोटे बच्चे देखेंगे ना, देखो बड़ों को, माँ बाप को, सबको, जितने भी हमारे जो भी बड़े बुजुर्ग हैं, उनको बहुत अच्छा, बहुत बहुत ज़्यादा करना पड़ता है, तब जाके बच्चे लोग प्रेरणा पाते हैं। अगर बड़े लोग ही अच्छा काम नहीं करेंगे तो बच्चों को कहाँ से प्रेरणा आएगी। तो आपकी जो यात्रा मैं देखी हूँ, और मेरा बहुत मिलता जुलता रास्ता है, मतलब मैं भगवान की तरफ लगी, और ध्यान सीखना था, ध्यान सीखा, और बहुत तीर्थ गई, सब ईश्वर को जानने का बहुत इच्छा था, साधु संत से बहुत प्रेम था, पर ऐसा सामने वाला साकार नहीं चाहिए था, अंदर चाहिए था। कि अभी भरोसा नहीं है आज के ज़माने में, कौन सच्चा है कौन झूठा है, मुश्किल है, सब एक सा ही है, सब अच्छा लगेगा, पर एक ही जीवन भगवान ने दिया है, अभी वो किसी को गलत आदमी को दे दिया तो जीवन चला जाएगा। तो मेरा भगवान, मेरे पे भगवान ने कृपा किया, और अंदर ही अंदर मेरे को सब समझाया, ध्यान सिखाया, सब किया, और मैं उसके बाद किसी को कुछ बोला नहीं, चुप हो गई कुछ साल, 10 साल दुनिया से दूर, किसी को मालूम नहीं मैं किधर रहती हूँ, मैं थी बॉम्बे में, किसी को मेरा एड्रेस नहीं, कुछ मालूम नहीं था। मैं अपना अंदर ही अंदर साधना किया, फिर मेरी बेटी एक दिन मेरे को बोली कि, और मैं चुपचाप जो मेरे को अच्छा, या क्या बोलते, दिव्य दृष्टि होता था, या कोई भगवान का संदेश आता था, या अंदर से जागृता होती थी, तो मैं छुप के रात को डायरी में लिख के ड्रॉअर में छुपा देती थी, किसी को घर में मालूम नहीं था कि ये क्या करती है क्या। तो एक दिन मेरी बेटी ने ये देखा, फिर बोली, मम्मी इतना अच्छा सब है तो हमको रास्ता कौन दिखाएगा, तू तो चली जाएगी एक दिन, हम लोग पीछे रह जाएंगे, तो मुझे रास्ता कौन दिखाएगा, तो ये तो रोशनी की, प्रकाश की बात है, तो तुम कुछ लिखो और मेरे लिए कुछ लिख के जाओ, कि तुम नहीं होएगी तो मेरा मार्गदर्शन कौन करेगा। तो मैं सिर्फ उसके लिए लिखा था, दुनिया को नहीं दिखाया। तो फिर मेरे को मालूम नहीं था मैं इतना लिख सकती हूँ, या ऐसा बोलता है, संकोच होता है ना, सबको बताने का मन नहीं। तो बहुत सारे योगी मेरे को दर्शन दिए, जो हिमालय में है या अभी शरीर में नहीं है, और उन लोग ने मेरा मार्गदर्शन किया। तो मैं उनको एक ही बात बोली थी कि मैं कपड़ा चेंज नहीं करेगी, जैसा सब नॉर्मल रहता है मेरा घर, मैं छोड़ेगी नहीं, कपड़ा मेरा ऑरेंज कलर का ज़रूरी नहीं, जो मैं पहनती खाती हूँ वैसे ही रहूँगी, और संसार को छोड़ूंगी नहीं, कर्म करूँगी। और उन्होंने फिर बहुत सारे संतों ने मेरे को दर्शन दिए, बड़े बड़े महात्मा लोग, फिर उन्होंने मेरे को बोला, आप लिखो ये जो आपका अंदर से बोध हो गया है, जो हमने तुमको ज्ञान दिया है, वो बताओ, विश्व में बताओ। फिर उसके बाद मैंने पब्लिकली लिखना शुरू किया। फिर मैं सोची, 3-4 साल लिखा, अभी मैं बेटी को बोली, अगर ये पुस्तक बनेगी तो इसका पैसा मेरे को नहीं चाहिए, मैं समाज में वापस दे दूँगी। पर भगवान ने मेरे से इतना लिखाया कि अभी तक मेरा हाथ रुका नहीं है, 11 साल हो गया है। तो 5-6 साल बाद फिर ऐसे, जैसे आपको लोग ढूंढ रहे, ऐसे मेरे को लोग मेरा आर्टिकल पढ़ के मेरे को बॉम्बे में ढूंढने लगे, और मैं भागती थी सबसे कि नहीं अभी बस मतलब ज़्यादा फेमस, ज़्यादा ये सब नहीं चाहिए। तो धीरे धीरे करके लोग आए, फिर उन्होंने बोला, आप हमारा भी मार्गदर्शन करो। तो अभी जो मैं आर्टिकल्स लिखती हूँ वो थोड़ा टफ है, मुश्किल है। अभी जो अभी मैं जो लिख रही हूँ 2 साल से, वो ऋषि मुनि जो पुरातन चले गए, जिनको संसार जानता ही नहीं है, पर वो लोग हमसे भी पहले आके गए और बहुत तपस्या किया, और उनका तप फल
भगवान ने अभी विश्व को देना है, क्योंकि अभी कलयुग है, तो उनके साथ जो ज्ञान चला गया है और जो कभी लिखा नहीं गया, क्योंकि तब इंसान लिख नहीं सकता था, तो भगवान की अभी मर्जी है कि वो ऋषि मुनि जो चले गए हैं, जैसे अगस्त्य महर्षि है, मार्कंडे जी है, शिव जी के पुत्र कार्तिकेय है, ये लोग सब ऋषि थे, तो उन लोग वो लोग मेरे को सपने में आते थे, दर्शन देते थे और बोलते थे हमारा समाधि उधर है जा, और मैं टिकट कटा के जाती थी, मेरे को वो जगह मिल जाता था, ये लोग बहुत शौक होते थे, और फिर आके मैं लिखती थी। और जो साउथ इंडियन लोग हैं वो मतलब जैसे आपको बहुत लोग फॉलो करते हैं ना, आपके पीछे पीछे आपको आप कौन हैं, क्या कर रहे हैं, आपका एक्टिविटी क्या है, तो ऐसे बहुत लोग फॉलो करते हैं आपको अभी, या कोई एनवायरमेंटलिस्ट है, कोई एनजीओ है, कोई साइंटिस्ट है, वो आपको अभी फॉलो करेगा कि भैया ये एक्सपीरियंस्ड आदमी है, अभी इनको फॉलो करो तो अपने को अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा या मिल के काम कर सकते हैं, ऐसे फॉलो करते हैं लोग। तो अभी मेरे को लोग बहुत फॉलो करते हैं, और वो साउथ इंडियंस बहुत है। हाँ हाँ, साउथ इंडियन में तो ज़्यादा है। तो वो लोग कहते हैं वो ये बात सच है, मतलब जो भी मेरे को ध्यान में दिव्य दृष्टि में जो ऋषि मुनि बोलते हैं वो लोग बोलते हैं हाँ ये फैक्ट है, क्योंकि वो लोग साउथ में इस चीज़ को वो लोग बोलते हैं हाँ ऐसा एक जगह है, ये ऐसा तप स्थल है, ऐसा वो लोग बताते हैं। तो 5-6 साल से मैं अभी जैसे आपसे बात कर रही हूँ, ऐसे कुछ लोग बैठ जाते हैं, मैं पैसा वैसा का कुछ नहीं, हॉल नहीं, कुछ नहीं, घर में ही लेते, या बहुत हुआ तो ऋषिकेश गई मैं उत्तराखंड में, तो उधर योगा रूम ले लिया, ऐसा मेरा पब्लिकली कुछ नहीं है, नो लाउड स्पीकर, नो एडवर्टाइजमेंट, नो मनी, और सेवा है जैसे सब लोग बोलते ये बहुत मुश्किल है, आप आर्टिकल को इसको एक्सप्लेन करो, समझाओ, क्योंकि गुड़ बात है ना, बहुत डीप बातें हैं, तो जब तक कोई अनुभवी उसको बताएगा नहीं। आप जैसे मैं आपके लिए बोलूं, जाधव साहब ने बहुत अच्छा काम किया, बहुत अच्छा, तारीफ तो मैं कर सकती हूँ, पर मैं वो काम नहीं कर सकती हूँ जो आपने किया, और किया है तो मुझे वो करना पड़ेगा। वो बोलना ईजी है, आप समझ रहे हैं ना, वो आपका एक्सपीरियंस आपका मास्टर है, आपका जो एक्सपीरियंस है वो आपका टीचर है। वो जो आपने 30-40 ईयर्स जो अपना लाइफ, आधे से ज़्यादा लाइफ फॉरेस्ट में दे दिया है, उसमें से जो आपको मिला है वो आपका गुरु है। आपको भगवान ने नेचर के थ्रू बोल दिया, मेरे को ऋषि स्वामी कोई संत कोई बहुत महान महान लोग चले गए, पर गुमनाम चले गए, उनको विश्व से कोई मतलब नहीं था, पर उनका प्रकाश नष्ट नहीं होता है। और उनको जो संसार का भला करना है वो किसी को पकड़ लेते हैं, जैसे अभी मेरे को पकड़ा, आपको भगवान ने किसी और कार्य के लिए पकड़ा, तो वो जो डिसाइड कर लेते हैं ना कि ये पात्र अच्छा है, तो वो पात्र उनका गुलाम हो जाएगा, मतलब करना ही पड़ेगा, अपनी शक्ति नहीं होती है, क्योंकि ये मेरी शक्ति नहीं है कि मैं इतना लिख सकती हूँ। और मैं बहुत डरती थी, मैं ऐसे कई लोगों को बोलती हूँ कि मैं सोचती थी मेरी औकात क्या है, मैं क्या लिख सकती है, जिन्होंने 50,000-2,00,000 वर्ष तप किया है आकाश में, उनको धरती पे मैं कैसे निकाल उतार सकती हूँ। तो क्योंकि उन लोग ने मेरे को चुन लिया, तो उनका प्रकाश उनकी शक्ति मेरे थ्रू होती है, और वो काम हो जाता है, और वो काम रुकता नहीं है। जैसे आपसे मिलना था, सब लोग बोल रहे हैं आप कैसे मिले, सब मेरे को बोल रहे हैं आपने अपॉइंटमेंट लिया है, वो तो रहते नहीं, मैं बोली मेरा काम बन गया है। तो अभी तक मेरे को टाइम नहीं मिला है, मैं इतना लिख रही हूँ, और इतना मेरा ऑडियो रिकॉर्डिंग होता है, लेक्चर होता है, टूरिंग होता है, आपके जैसे मेरा भी, अभी मैं इनको ये बोलती हूँ बाबा मेरे से भगवान कितना टूरिंग कराएगा, जोरहाट में ज़िंदगी में नहीं सोची थी, मैं आधे टाइम आपके जैसे टूरिंग ही कर रही होती हूँ, भारत का सब कोना होना सब देख लिया है। और अभी भगवान शायद सोचता है कि अभी ये बहुत एक्सपीरियंस्ड है, तो इसको अभी ज़्यादा यूज़ करो, पहले हम लोग
एक्सपीरियंस लेते हैं ना, कच्चे होते हैं, फिर जैसे आप वृक्ष को देखते हो फूल आएगा, फिर फल बनेगा, आप वर्ष वर्ष देखते हो कितना साल लगता है, फिर वो फुल ब्लूम बोलते हैं ना, ऐसा हो जाता है। तो जब पूरा मेहनत से हम तैयार हो जाते हैं, फिर भगवान डबल काम लेता है, तीन चार पांच गुना, ना सोने को मिलेगा, ना खाने को मिलेगा, ना आराम मिलेगा। तो वो आपका लाइफ ऐसा है और मेरा लाइफ भी ऐसा है। मैं अब आपको क्या बोलूँ, कितना ट्रैवल करती हूँ और मैं सबके सामने हाथ जोड़ती हूँ, अभी नहीं अभी नहीं, पर अभी बढ़ रहा है। अभी इसकी वजह से मेरे को फाउंडेशन खोलना पड़ा, क्योंकि सिर्फ ज्ञान या बोध पूरा नहीं होता जब तक कर्म ना करें। सिर्फ बोध हो गया अच्छा है, पर हमारा प्योरिफिकेशन और रिफाइनमेंट और परफेक्शन कर्म से होता है। कर्म में मालूम पड़ता है हम लोग कहाँ हैं अभी, और सेवा भी करनी पड़ती है। तो उसकी वजह से मैंने अपना एक फाउंडेशन खोल दिया है, नवजीवन ज्योति फाउंडेशन, मैंने लास्ट ईयर रजिस्टर कराया। तो उसका जो मेन एम है वो दो है। एक है कि ये जो ज्ञान है पुरातन जो खो गया है, जैसे आप बोलते हैं ना कि अच्छे अच्छे पुराने बीज खो गए, कितने सारे फल फ्रूट थे दुनिया में, कहाँ है वो बीज, अनाज का असली बीज कहाँ है, कुछ नहीं मालूम है हम लोग को। और ऐसे इंसान की जो बुद्धि है, आत्मा है, वो अभी बहुत विकसित होनी चाहिए, अभी बहुत करप्ट हो गई है मॉडर्न एज में, क्योंकि मॉडर्न एज में लालच बहुत है। लालच के लिए, ओवरनाइट सक्सेस के लिए, ओवरनाइट मनी के लिए इंसान धर्म को भूल जाएगा। सही क्या, गलत क्या, ये अंदर ही भगवान है, अंदर ही धर्म है, सब कुछ अंदर है। वो जो आवाज़ है ना जो हमको बोलती है कि ये राइट ये रॉन्ग, वो आवाज़ मर गई है लोगों की, क्योंकि कलयुग है ना, जल्दी जल्दी सब कुछ चाहिए। तो मेरी फाउंडेशन के दो ऑब्जेक्टिव हैं, दो एम है। एक है कि लोगों को इस तरह जगाना, पर आवाज़ नहीं, शोर नहीं, प्रोपेगेंडा नहीं, अपने आप लोग मेरे पास आ जाते हैं। किसी को, मेरे घर वालों को भी इतने साल तक नहीं मालूम था कि मैं कुछ करती हूँ, ये लोग अभी दो एक साल से जाग गए कि नहीं ये बहुत अच्छा है तुम करो। अभी इसलिए सपोर्ट देने के लिए मेरे हस्बैंड इतना दूर आए। मेरे ऐसे, आप जैसे हैं मेरे ऐसे ही होता है। आजकल तो ऑल ओवर वर्ल्ड का आदमी आ जाता है, वो लोग से ज्ञान लेता है, मेरे से भी लेता है, वो लोग से भी एक्सचेंज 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 सब। ये मैं सोचा ब्रेन और मन दोनों एक जब होगा तब काम करने पड़ेगा, और दोनों का ब्रेन एक होगा मन एक होगा, दोनों अलग अलग होता काम नहीं सकेगा, होता नहीं है। नहीं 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 होता, दोनों एक होने से भी काम करने पड़ेगा। तो सब लोग को, सब लड़का बस तो ब्रेन और मन जब एक हो जाएगा, बचपन से सब सिखाएगा, वो लोग नया धरती बसा सकेगा। हम लोग तो कटने वाला मारने वाला, हमारे उम्र ही नहीं है, तो हम चला जाएगा धरती चूर के। हाँ, वो बात भी है। वो लोग नया धरती बसेगा, वो लोग लड़का बच्चा तो पाएगा। हमारा तो उम्र नहीं है, जितने भी रहेगा वो लोग को सिखाने के मेरा काम है, वो लोग धरती बसा सकेगा। अपना धरोहर दे के जाने का, जो ज्ञान है, जो उतना अनुभव है, वो दे के जाने। इंडिया का जितने भी लड़का बच्चा, ऑल ओवर वर्ल्ड के लड़का बच्चा जितने भी मेरे हैं, वो लोग सिखाने के मेरा काम है, वो लोग को सिखाना। बहुत अच्छी बात है। विश्व परिवार है ना, विश्व पूरा विश्व परिवार है ना, इसके लिए अच्छा लगता है। सो मेरे फाउंडेशन का दो एम है, मेन जो मेरा डीड बन गया ना, हमने चैरिटीज कमीशन में एक डीड बना के दिया है ना कि हम लोग क्या काम करने वाले। तो उसमें एक है कि ये ज्ञान फैलाएंगे, पर इंटरनेट से, पुस्तक से, मॉडर्न टेक्नोलॉजी से। मेरा ऐसा नहीं है कि मैं फॉरेन टूर लगाऊं वो स्वामी जी, ऐसा कुछ नहीं है। नहीं, तो वो इसके लिए अपना बॉम्बे से ज़्यादा इधर आया था, स्टूडेंट सब आया था, और जो सेंचुरी वाइल्ड लाइफ एशिया बिटू सरगल भी आया था इधर। तो मैं उनको बोल दिया मेरे नाम पर एनजीओ मत खुलिए, तो जब खुलेगा ऑल ओवर वर्ल्ड के लिए खुलो, मेरे नाम से खुलो, तो सब देश रहने पड़ेगा,
ग्लोबल ग्लोबल वर्ल्ड का एक एक पूरे विश्व का एक होगा। तो मैं ऐसे ही नहीं रहे आसाम में पेड़ पर इंडिया में पेड़ पर ऐसे ही नहीं हूँ, तो ऑल ओवर वर्ल्ड जितने भी उलेगा वो फंक्शन जैसे उधर उधर प्रदर्शन करने पड़ेगा। तो एक धरती एक परिवार, हाँ ये होने चाहिए। हाँ तो एक है मेरा किताब छाप के प्रॉफिट नहीं लेने का, जो प्रॉफिट आएगा वो मेरा फाउंडेशन में जाएगा। और दूसरा एनवायरमेंटल इश्यूज है, उसमें मेन मेरा ट्री प्लांटेशन है। और मेरे जो आर्टिकल्स हैं उसमें मेरे को बहुत बार ध्यान में बरगद का पेड़ होता है ना, बोधि ट्री। हाँ बोधि जी, हाँ मैं वो दिन भी गया था आप लोग का महाराष्ट्र का गवर्नर चीफ मिनिस्टर भी बोल के लेके चीफ कंजर्वेटर भी लेके गया था, मैं बोल के गया था बॉम्बे, तब गया था उन लोग के कानून है चंदनपुर फॉरेस्ट का रॉयल बेंगल टाइगर जो टाइगर रिजर्व पर, तो लोग ट्राइबल लोग है पहाड़ में, तो है नीचे बैल खा जाता है, एक साल के बाद पैसा देता है, वो लोग खुद से टाइगर को मार देता है। मैं बुलाया ये कानून से नहीं होगा, आज मरेगा कल पैसा देखो। चंदनपुर फॉरेस्ट जो आया था पैसा, चंदनपुर हाँ चंदनपुर का फॉरेस्ट और रॉयल बेंगल टाइगर एशिया महारे था 200 से ज़्यादा रॉयल बेंगल टाइगर है, वो सुरक्षा करने पड़ेगा, आज बैल खा जाएगा कल पैसा देने पड़ेगा, क्यों टाइगर को मरेगा पैसा मिले। आप लोग के एक साल के बाद देने से वो लोग किसान आदमी है गरीब आदमी है कहाँ से मिलेगा पैसा, तब क्यों आजकल टाइगर नहीं मरे अभी ये कानून पास कर दिया, वो तो इंडिया गवर्नमेंट का पैसा ने राष्ट्र संघ से आया था चंदनपुर फॉरेस्ट, इसके लिए ये करने वाला था। और रातुल में गया था गवर्नर को बोला जी आप रातुल में 18 विलेज 10,000 पीपल भूमिकंप में 1993 में डायट हो गया, वो तो मरने से भी जिंदे रहेगा, क्या करने पर उसका नाम पर फलक नाम लिख के एक एक पेड़ पर, अच्छा वो मरने से भी जिंदे रहेगा, हम लोग ऑक्सीजन लेगा आराम से वो करने के लिए। थोड़ा सा टाइम का लिमिट है तो मैं आपसे नेक्स्ट बात करती हूँ। तो ट्री प्लांटेशन में ऐसा है कि जो मैंने ऑब्जेक्टिव बना के दिया है गवर्नमेंट को वो ये दिया है कि एक तो मैं अपनी किताब छाप के ये जो भी फैल सकता है पुराना ज्ञान वो फैलाएंगे, और दूसरा जो जो मैंने आर्टिकल लिखा है उसमें मेरे को बहुत बार पीपल का वृक्ष और बरगद का वृक्ष बहुत बार संत महात्मा लोग उसमें दिखे हैं, और वो लोग मेरे को बोले हैं कि विश्व का जब भी परमात्मा ने विश्व पृथ्वी बनाई थी सबसे पहले वृक्ष पीपल था, और दूसरा बरगद था, सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन वो देता है और उसको दीमक भी नहीं खाता है टर्माइट, और उसका जड़ बहुत नीचे है, और वो विश्व कल्याण के लिए बहुत पवित्र वृक्ष है। ऐसे तो सब वृक्ष अच्छा है, और माजुली के लिए भी उन लोग ने बहुत अच्छा मेरे को समझाया है कि माजुली धरती पे पहले बहुत पहले कुछ दस हज़ार वर्ष पहले इधर एक बहुत अच्छा स्पिरिचुअल यूनिवर्सिटी था, तो वो सब बह गया है अभी, वो संत महात्मा लोग योगी लोग तो समय के आगे भी जा सकते हैं पीछे भी जा सकते हैं, तो वो मुझे बताते हैं कि अभी भगवान की इच्छा ये है कि अभी माजुली को बचाएं, इधर वृक्षारोपण करें और ऐसे ऐसे पेड़ लगाएं जो मिट्टी को पकड़ता है। तो उसमें मेरा जो ऑब्जेक्टिव एम है और जो मैं प्रेरणा से जो काम करती हूँ उसमें वो यही है कि हमारी फाउंडेशन यहाँ की लोकल, क्योंकि हम फंडिंग ऑर्गेनाइजेशन है, हम लोग पेड़ नहीं लगा सकते, मेरे पास कोई ऐसा फील्ड वर्कर नहीं है ना हमको नॉलेज है, हाँ हम लोग मेहनत कर सकते हैं बाकी का सपोर्ट सिस्टम दे सकते हैं। तो माजुली के लिए भी ईश्वर की यही प्रेरणा है कि अगर हम लोग आइलैंड के आसपास ऐसे वृक्ष लगाएं जिसमें बरगद पीपल भी है नारियल भी है बाम्बू भी है जो भी है, तो वो उनकी जड़ें धरती के अंदर बहुत जानी चाहिए, और वही हमारा
फाउंडेशन का कार्य है, मतलब हम लोग अभी बहुत छोटे हैं, अभी हमारे पास फंड भी बहुत नाम का फंड है, पर जो मेरे पास आते हैं लोग, और जैसे अभी कोई आके मेरे को बोलता है आपने मेरे लिए इतना किया, आप ये पैसा लो, तो या आपके लिए हम क्या करें, तो मैं बोलती हूँ ये फाउंडेशन में पैसा डालो, ये किसी अच्छे काम के लिए हो जाएगा। तो ये जो 30-40 लोग जिनको मैं ट्रस्ट करती है, विश्वास है, उन्होंने और मेरी फैमिली ने जितना भी हम लोग दे सकते हैं, हमने थोड़ा सा पैसा भी जमा किया है कि एक साल में हम लोग थोड़ा सा एफर्ट करके, कोशिश करके एक फाउंडेशन खोला है। तो माजुली का प्रोजेक्ट मेरे को इसलिए उठाना है कि मेरे को दो तीन ही प्रोजेक्ट चाहिए, दो तीन, क्योंकि ये बहुत प्रोजेक्ट करके फ़ायदा नहीं है, लाइफ लॉन्ग प्रोजेक्ट होना चाहिए। ट्री प्लांटेशन एक दिन का नहीं है। आपने तो 30 साल लगा दिए, 40 साल लगा दिए ना आपने। हाँ, 40 साल हो गए। फिर तो मैं अगर माजुली में या कोई भी इधर प्रोजेक्ट लेती हूँ, तो मैं, मेरी ट्रस्ट आगे मेरी बेटी या कोई भी संभालेगा, तो वो लोग भी कंटिन्यू करना चाहिए। हाँ। ऐसा नहीं है कि भाई आप शो किया, दिखाया, दो दिन नाटक किया, वो सब नहीं चाहिए। अपने को ऐसा काम चाहिए जिसमें, और ये स्लो काम है ना, इंसान का मन बदलना बहुत स्लो है, आत्मा को बदलना बहुत स्लो है, वृक्ष लगाना बहुत स्लो है, तो ये बहुत धैर्य शांति का काम है। तो मैं आपको, आपके पास इसलिए आई कि आपके पास कॉन्टैक्ट्स बहुत हैं, और मैं आप पे विश्वास करती हूँ कि हमने दो तीन महीने बहुत जगह फ़ोन की, कहीं हमको अच्छा नहीं लगा, बहुत लोगों से कांटेक्ट में आए, ऐसा नहीं लगा कि हम उनके साथ पार्टनरशिप करना चाहेंगे, हमने किसी से बात नहीं किया है। और मैं आपको ढूंढने के लिए माजुली आई हूँ, और वो चांस की बात है कि आपका और मेरा परसों फ़ोन पे ऐसा वो बोला, अच्छा मंजीत बोला आपको बात करनी है, मैं बोली तुम, मुझे नहीं मालूम उनको हिंदी आती है क्या, तुम मेरे लिए दो लाइन तो बोलो, मैं आ रही हूँ, उनको बोलो मैं आ रही हूँ, और मेरा काम बन गया है। तो हमको नहीं मालूम यहाँ पे किस पे विश्वास करें, कौन एनजीओ अच्छा है, या कौन सच में काम करना चाहता है। अभी माधुली बसाने के लिए एक एनजीओ है, और बिक्खू दल, और तो वृक्षरोपण के लिए वो लोग का क्या है नाम पर पे रूप देता है, घर घर में जाके वो लोग का प्लांटेशन करा है। अभी धेवाई डिस्ट्रिक्ट, लखीमपुर डिस्ट्रिक्ट, माजुली से टेकली खुटा में, माजुली के आगे अच्छा, हाँ। बहुत प्लांटेशन के लिए जमीन है उधर, तब वो तो जब प्लांटेशन हो जाएगा, आज दो साल के आगे 100 क्विंटल बीज देता है उधर, तब सीता देव 100 क्विंटल बीज देता है, मतलब जो ये पेड़ का, वो तो सब सीता देव, और उसके बाद तो प्लांटेशन कर अभी कर रहा हूँ। तो जब अब पेड़ हो जाएगा उधर, फॉरेस्ट हो जाएगा, तब माजुली बसा सकेगा आगे। तो लखीमपुर में ऐसे रिवर ये उधर से भी है, हाँ उधर से भी है, धुकुआ खाना नीचे है उधर। तो अभी क्या है, ये माजुली तक नाइट सुपर चलता है, अभी नाइट सुपर माजुली तक चलता है, गुवाहाटी, गुवाहाटी माजुली, इकोनॉमिकल तो इंडस्ट्री नहीं है मजुली, कुछ नहीं है, तो सिर्फ टीचर है, टीचर शिक्षा का, ये भी है इंडस्ट्री, शिक्षा भी इंडस्ट्री है, दूसरा कुछ नहीं है। तो निमाती तक आप माजुली जा सकते हैं, 5000 से ज्यादा बोट में है, जब तो बीज दे देगा माजुली, तब तो खत्म होता, वो आदमी सब क्या करेगा। हाँ वो तो प्रॉब्लम है, वो तो प्रॉब्लम है, इसके लिए शिव मिनिस्टर को, उमा भारती को बुलाया, ये तो आप लोग घोषणा कर दिया बीज के लिए, बीज देने से माजुली प्रदूषण हो जाएगा, गाड़ी ज्यादा चलने लगेगा। अच्छा गाड़ी चलने लगा बहुत है? अभी ब्रिज होने वाला है, ब्रिज मतलब जो, अच्छा वो ब्रिज बन जाएगा, मतलब गुवाहाटी से जोरहाट से माजुली ब्रिज बना रहे, घोषणा करा है, तो मैं मना करा है, ये मत करिए, तू अलग रखना चाहिए ना, हाँ
ये सब तो जो प्राकृतिक दृश्य है बोट में जाने में जितने भी सुंदर है, पर्यटक आया था बोट जाने में, तब तो पर्यटक कहाँ आएगा। सही बात है। डेढ़ घंटा रास्ता पर पाँच मिनट में जा चला जाएगा गाड़ी पर, तब प्रदूषण तो ज़्यादा हो जाएगा मजुली, और देखने के लिए नहीं कहो तो विश्व ऐतिह्य मंच घोषणा नहीं करेगा मजुली। और इतना इंसान प्रकृति में जाना नहीं चाहिए, क्योंकि प्रकृति अपने आप हरी भरी होती है, बार बार इंसान जाएगा वहाँ कचरा डालेगा, पेपर प्लास्टिक डालेगा। हाँ, वो तो इतनी ऐसे ही होता है मजुली, जितने भी गया था सब ऐसे रहता है। नहीं, आजकल ठीक हो गया, स्वच्छ भारत ने तो डस्टबिन देता है। अच्छा, हाँ, तो ये यादव जी, ये कौन सी एनजीओ, उसका नाम क्या है जो लखीमपुर में करती है उसका नाम? वो तो उसका ढकुआखाना लखीमपुर डिस्ट्रिक्ट में है, ये माजुली के आगे कर रहा। हाँ, भिक्खु दल। हम ऐसा करते हैं, मैं ऐसा करती हूँ, अभी मेरे को जल्दी नहीं है, मतलब ये काम शांति का है, तो धीरे धीरे आराम से। हाँ, ऐसा हाँ, जल्दी चुटमुट नहीं जाएगा, जल्दी निकल। अभी मेरे को दो चीज़ ज़रूरी है, एक आपसे मिलना था वो मैं मिल ली, एक मेरे को आपका फॉरेस्ट देखना है, और एक दिन मैं माजुली देख के आऊँगी, फिर उसके बाद क्या करना है आप मेरे को गाइड करना, और आप या कोई जिसको आप बोले कि ये इंसान अच्छा है, ये सुपरविजन कर सकता है, क्योंकि मेरे पास हम लोग टोटल 6 ट्रस्टी हैं, तो किसी और को भी दिखाना पड़ेगा ना। अभी मैं तो फंड एकदम नहीं दे सकती हूँ, दो एक कोई ट्रस्टी आके देखेगा कि ये प्रोजेक्ट है, तो इसमें थोड़ा टाइम लगेगा, 6 महीने। हाँ, ऐसा नहीं कल मैं स्टार्ट करेगी। मैं तो आजकल क्या होगा, बांग्लादेश इंडिया भारतीय सामूहिक वाहिनी, बांग्लादेश भारतीय सामूहिक वाहिनी भी है, इकोनॉमिकल जो है पेड़ रुपा है ये जरूरत नहीं है बॉर्डर में, बॉर्डर में। हाँ, आप लोग भी जिंदे रहोगे, हम लोग भी जिंदे रहेगा, धोरी तीन का देश कैसे रुका, आप लोग का क्या रुकने का, पीपल गस बॉर्गस का बॉर्डर एरिया में, चाइना और इंडिया वो लोग का आर्मी में, हाँ बॉर्डर में सब लोग, तब तो वो लोग कटने पैसा जब मिलेगा तब कटेगा, पैसा ही नहीं मिलता है किसके लिए, और क्लाइमेट चेंज बसा रहेगा, बॉर्गस थे जो हाथ बोला बॉर्गस है, सब तो बहुत जरूरत है, वो लोग पुणे भी नहीं है, बोला जलाने तो नहीं जलता है, वो लोग सब रहेगा, हम लोग शांति में रहेगा। अच्छा, वो तो भारत सरकार स्कीम पर नहीं है ना, वो पेड़ नहीं है। हाँ, स्कीम नहीं है। अच्छा, ये क्या हुआ, जब पोखी खा जाएगा कंक्रीट के फॉरेस्ट में जब मैदान कहेगा तब होता है, मिट्टी में नहीं होता है उसका बीज। अच्छा, इसे होता है। अभी क्या कटिंग से करा है, एक डेपो मिला है, बोले कटिंग से करने सही, अभी भी कटिंग से पेड़ लेके मैं उधर प्लांटेशन करा है, अभी हुआ काट के फिर वो लगाते हैं ना, कटिंग करके बांबू का भी शायद हो जाता है। हाँ, हो जाता है।